जय श्रीराम आपण आता नाशिकला धर्मवीर म्हणून प्रख्यात असलेले कट्टर हिंदुत्वनिष्ठ शिवशंकराचे एक अत्यंत खूप मोठे निस्तिम भक्त सुनीलजी बागुल यांच्या घरी आहोत आणि त्यांना आपण विष्णू शंकर जैनांच्या कार्यक्रमाचं जे तेरा सप्टेंबरला आहे त्याचं निमंत्रण दिलं आहे सुनीलजी आपण हिंदू समाजाला आवाहन करावं या कार्यक्रमाला उपस्थित राहा आणि विमानतळावर त्यांच्या स्वागतासाठी जास्तीत जास्त संख्येने या उजर विमानतळापासून कार रॅली जास्तीत जास्त मोठ्या संख्येने निघाली पाहिजे असं आणि कार्यक्रमाला उपस्थित राहण्याचं आवाहन करा जिवादार सेवक संस्था यांच्या वतीने विष्णू शंकर जैन यांना आपल्या संस्थेतर्फे जे आमंत्रित केलेलं आहे गेल्या अनेक वर्षापर्यंत निष्पापणे हे दोन्ही बाप बेटे हिंदू धर्माची मंदिरं वाचवण्याकरता स्वतःच्या कष्टाने लढत आहे आणि बरेच मंदिरं आपले जे सातशे वर्ष मुस्लिमांचं राज्य होतं त्या टायमाला ते बळकवले गेलेले ते परत मिळवण्यासाठी विष्णू शंकर जैन आणि त्यांचा मुलगा हे आपल्यासाठी प्रयत्न आहेत तर ते नाशिक शहरामध्ये येत असून आपण सर्व हिंदू बांधवांनी एकत्र आलं पाहिजे आणि या कार्यक्रमाला सर्वांनी उपस्थिती लावावी अशी मी सगळ्यांना विनंती करतो सर्वांनी जास्तीत जास्त संख्येने या अशी मी पुन्हा एकदा आग्रह आग्रहाचं राम। जय श्रीराम धन्यवाद धन्यवाद दन्य। राष्ट्रसंत जनार्दन स्वामी कृपा करा तेवढी कारण फार मोठा माणूस आहे आणि आपले हिंदू धर्म संस्थानांसाठी लढतोय आपले शिवाजी महाराज सांगून गेले की चुकूर होऊ नका काशी विश्वेश्वर मुक्त करा त्यांच्या आज्ञेच पालन करत तर आपलं सगळ्यांचं काम आहे त्याला सपोर्ट करण्याचं जय श्रीराम जय श्रीराम राष्ट्रसंत जनार्दन स्वयंपूजनीय माधवगिरी नाशिक औरंगाबाद रोड पुण्य आहे की तुमच्या सारख्या साधू संतांचं आम्हाला दर्शन होतं वारंवार आणि वारंवार हो यायचा योग येतो जय श्रीराम जय श्रीरा बहुत प्रसन्नता की बात है कि हमारे बीच में उधारने वाले विष्णु शंकर जैन जो कि राम जन्मभूमि न्यास के तो प्रसिद्ध वकील हैं पूरे भारतवर्ष में ऐसे महान विभूति जो चिंतित करते हैं नासिक से उनका सहद स्वागत अभिनंदन है हम सब लोग सनातनी जितने भी साधु संत महात्मा हैं उनका अभिनंदन स्वागत करेंगे और तेरह सितंबर शिक्टंब, को आने वाले Uh, समय में उनका हम स्वागत करेंगे सभी साभि साधु संत महात्मा मिलकर लक्ष्मी नारायण मंदिर तपोवन पंचवटी नासिक जय श्री राम जय श्री राम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ भगवान मंगलम कुंज तापस मंगलम बहुत सौभाग्य की बात है कि हमारे सनातन धर्म में एक से दिग्गज हुए हैं और आज बहुत आवश्यकता है कि हम लोगों को उनके पदों पर चलना महाजुन कथा चलता हमारे महापुरुष लोग जो पदार्पण करके आगे के बाद दिखाए हैं उसी बात पर हम लोग को चलना चाहिए जगत को रामन सर भगवान ने पहले आज से चार पाँच वर्ष पहले हुए थे तो उन्होंने यमुनों के आक्रमण को कम करने के लिए उन्होंने उनसे उन्हों शर्त रख करके और कर बद तो उनको हाथ जोड़ने पर मजबूर कर दिया था उस समय जजिया के साथ ही जो जो, जो, जो परेशानियाँ थी मतलब उनको सबको मान करवाए थे और हिंदू मंदिरों पर जो आक्रमण उनका हो रहा था उसको तो रुकवाने के लिए उन्होंने पूरा उसमें गया सुन और जो, जो, जो भी थे उनको सबको मजबूत कर दिए थे तो आज मज� का समय ऐसा है यौनों के आक्रमण से उनके बाद में काशी विश्वनाथ के राम जन्मभूमि अयोध्या श्री कृष्ण जन्मभूमि अफुराय ये इनके द्वारा मतलब जो जन्मभूमि थी उनको उन्होंने जबरदस्ती कब्जा कर लिया चाहे शिवलिंग यहाँ पर जो, जो थे वहां पर उन्होंने मस्जिद बना लिया तो अभी हमारे हिंदुओं को कलयुग के हिसाब से कले संभल सकती जब तक हम लोग इकट्ठा नहीं होंगे एकत्र नहीं होंगे तब तक, तक हम लोग की शक्ति बढ़ेगी नहीं तो इसलिए सभी से अनुरोध है कि हमारे शुभ काम के लिए सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट श्री शंकर जैन जी और विष्णु जैन जी बहुत बड़ा कार्य कर रहे हैं उनका पदार्पण हो रहा है नासिक जिसे विभ्य क्षेत्रों में तो हम लोग का फर्ज बनता है कि सभी जितनी संख्या में हो सके उनके हौसले को उनके मनोबल को बढ़ाएं और उनका साथ सहयोग सा दें क्योंकि जब सबका साथ रहेगा तो ही शुभ काम करने में लोगों को मनोबल बढ़ता है और आगे के लिए सफलता प्राप्त तो होती जाएगी इसीलिए सभी से अनुरोध है इसमें हिंदू मात्र सनातन धर्म के रक्षा के लिए एकत्र हों और यह कार्यक्रम में अधिक से अधिक भाग लेकर कृपा करें इतना कहते हुए मैं आप लोगों से पुनः कह रहा हूँ कि कलयुग है युग का प्रभाव है तो इसलिए यहाँ पर जैसे विश्व प्रसाद है तो हमारे अनेक शाखाएं बनी हैं दुर्गा वाहिनी से लेकर शिवसेना से लेकर के विश्व हिंदू परिषद से लेकर आर एस एस से लेकर बजरंग दल से लेकर के बहुत शाखाएँ हैं तो किसी न किसी प्रकार से में जुड़े हुए हैं तो सबका एकी एकी एक ही धर्म एक ही एक उद्देश्य है धर्म और रक्षित रक्षा जो हम धर्म की रक्षा करेंगे तभी हम सुरक्षित रहेंगे इसलिए आप लोग सनातन धर्म रक्षा के लिए ऐसे कार्यक्रमों में भाग लें और अधिक संख्या में आने कृपा करें इतना कहते हुए मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ हम शांति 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 सर्वे बंत सुखना सर्वे संत विरा सर्वे भगवान प्रसन्न महाप्रसिद्ध भाग भवे जय श्री राम जय श्री राम, जैस्री राम। बस पे ढोक बस आई थी पैसे कल्याण में बोल दिया कर ले चला वो बस है तो ना तो दूर आने मार दे इधर ऊपर चला हां कौन समझो अभी आके क्या हो क्या आगे सर तक लेके आ जाओ ना सामने जाएगी बच्चे ही ट्रेन से ना हां नहीं तो ठीक है ओके चलो वो जैसे महाराज

सतीश जी आमचं जीवधार सेवक संस्थेचा व्हॉट्सअप ग्रुपवर तुम्हाला मोठं काम आहे चाळीस लाख रुपये हिंदू समाजाला वाटले आमच्यापर्यंत आणि रजिस्टर केली आहे संस्था दहा लाख रुपये शिल्लक आहे चाळीस लाख रुपये हिंदू समाजाला वाटले आणि कधी कुठल्या पेपरला वाटले नाही वाटले म्हणून नाही त्यांचा नंबर घे आपण त्यांना सात्विक नगरला दत्त मंदिरात तुम्ही या जय श्रीराम जय श्रीराम हाय श्री सेवा संस्था सुप्रसिद्ध वकील श्री विष्णुशंकर जैन हे तेरा तारखेला तेरा सप्टेंबरला रात्री नऊ वाजता कालिदास काला मंदिरामध्ये येत आहे या जीवाधार सेवा संस्थेने जे आयोजित केलेला कार्यक्रम आहे या कार्यक्रमाला हजारोंच्या संख्येने सर्व हिंदूंनी त्या ठिकाणी उपस्थित राहावं हो। बहुमोल असं मार्गदर्शन मनोगत व्यक्त होना है सर्वानी विनंती करते सर्वानी आवर्जुन तेरह तारीखे रिना नजता कालिदास कला मंदिर मध्य धन्यवाद जय श्री राम जय श्री रामय राम भद्राय रामचंद्राय वेद से पते नम नासिक पूजनगरी धर्मनगरी में हमारे जीवाधारा सेवक संस्था की ओर से कालिदास नाट्यक्रम में तेरह सितंबर को शाम को सात बजे, नौ बजे हमारे देश की सुप्रसिद्ध एडवोकेट शंकर जैन जो हमारे कालिदास है हमारे काशी विश्वनाथ जी की राम मंदिर की हिंदू तमाम मंदिर की जो केस लड़े ऐसे सुप्रसिद्ध एडवोकेट हमारे विष्णु शंकर जैन जी नासिक पधार रहे यानी मैं आवाहन करता हूँ सभी संत महल सभी भक्तजन ऐसे जो विष्णु जैन जी की जो भाषण प्रवचन जो वो मंदिर प्रति क्या क्या काम किए राम मंदिर के लिए क्या किए यानी काशी विश्वनाथ मंदिर के लिए क्या करे यानी मथुरा में कृष्ण मंदिर में क्या क्या कर रहे वो विषय में चर्चा करने के लिए नासिक जैसे कुंड नगर में आ रहे हैं हम लोग सब लोग मिलकर उनके स्वागत अभिनंदन करेंगे यानी उनकी, करें उनकी मुखार से जो हमारे धर्म के लिए राष्ट्र के लिए समाज के लिए और मठ मंदिर के लिए जो काम किए उनके बारे में लोग सब जानकारी लेंगे हम लोग सभी लोग तेरह सितंबर कालिदास में रात को नौ बजे सुनेंगे जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम जय श्री राम अपन आता राम सिंह जी बाबु जे हिंदू एकता आंदोलनाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आहेत त्यांना पत्रिका द्यायला आलेलो आहोत आणि ते हिंदू समाजाला जे आवाहन करताय त्या आवाहनाचं सगळ्यांनी प्रतिसाद देऊन स्वागत करावं जय तमाम नाशिककर नव्हे तर नाशिक जिल्हा ते दिल सर्व हिंदूंना मी आवाहन करतो की तेरा सप्टेंबरला ज्यांनी श्रीराम जन्मभूमी आणि काशी विश्वनाथ या ठिकाणी जो प्रकार घडतोय त्याचा प्रखर विरोध केला आणि आपल्या हिंदूंना न्याय मिळवून दिल्या मंदिरांसाठी नेहमी हटणारे शंकर जैन हे नाशिकमध्ये येत आहे आणि त्यांचं प्रगट व्याख्यान हे नाशिककरांना त्यांच्या मुखातून आपल्याला ऐकायला मिळणार आहे तमाम हिंदूंनी या कार्यक्रमाला का अत्यंत रिरलीने आणि उत्साहाने सहभागी आहो हजारोंच्या संख्येने असं मी विनंती करतो मी हिंदू एकता आंदोलन पक्ष व तमाम हिंदू सकल समाजाला मी त्या ठिकाणी विनंती करतो की आपण या कार्यक्रमात सहभागी राहो जय जय श्रीराम